इट्स रियली वेरी अनयूजुअल कि तुम्हारे एक हंसते खेलते बच्चे का अचानक से एक साइड पैरालाइज्ड हो जाए। These few days have been really very rough for us. वेटरनरी हॉस्पिटल से घर एंड घर से बेड, बस यही चल रहा था लाइफ में 10-12 दिन से। बट हमको सिर्फ एक बात से स्ट्रेंथ मिल रही थी और वो थी हमारा सनशाइन बॉय जो रिकवर कर रहा था। समटाइम्स वी टेक आवर लाइफ फॉर ग्रांटेड एंड वी समटाइम्स फील कि क्या बोरिंग यूजुअल लाइफ चल रही है। लेकिन माई फ्रेंड, दिस बोरिंग यूजुअल लाइफ इज़ व्हाट सम पीपल क्रेव फॉर। जिसके लाइफ में प्रॉब्लम्स चलती है ना, सिर्फ उसी को पता होती है, सो इसी को कदर होती है। सो समटाइम्स टेक अ ब्रीदर एंड रिलैक्स, cause